बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नज़ला, ज़ुकाम और खांसी ये तीनों ऐसी आम बीमारियां हैं जिन्हें हम अक्सर मामूली समझकर नज़रअंदाज कर देते हैं। लेकिन हकीकत यह है कि यही मामूली मसला आहिस्ता आहिस्ता सीने की बीमारियों, सांस की तकलीफ और कमज़ोरी की बड़ी वजह बन सकता है। अगर आपको बार बार नज़ला होता है, नाक बहती रहती है, गला खराब रहता है या खांसी लंबे अरसे तक ख़त्म नहीं होती, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत अहम है। वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगा होम्योपैथी का वो मुकम्मल तरीका इलाज जो जड़ से इस मसले को ख़त्म कर सकता है। नज़ला और ज़ुकाम दरअसल जिस्म का एक रद्द अमल होता है। जब मौसम तब्दील होता है, ठंडी चीज़ें ज़्यादा इस्तेमाल होती हैं या जिस्म की कुव्वत मुदाफ़त कमज़ोर हो जाती है, तो वायरस या एलर्जी की वजह से नाक बहना, छींकें आना, गले में खराश और खांसी शुरू हो जाती है। अगर शुरू में सही इलाज ना किया जाए तो यही नज़ला सीने में उतर जाता है और फिर खांसी खुश्क या बलगम वाली शक्ल इख्तियार कर लेती है। अब बात करते हैं इसके होम्योपैथिक इलाज की। होम्योपैथी में हर मरीज को उसकी अलामात के मुताबिक दवा दी जाती है, लेकिन कुछ ऐसी मशहूर और मुअस्सर अद्वियात हैं जो नज़ला, ज़ुकाम और खांसी में बहुत बेहतरीन नताइज देती हैं। सबसे पहली दवा एकोनाइट। अगर नज़ला अचानक शुरू हो, ठंडी हवा लगने के बाद, नाक बहने लगे, बेचैनी हो और बुखार का एहसास हो तो एकोनाइट बहुत बेहतरीन दवा है। दूसरी दवा एलियम सीपा। अगर नाक से पानी की तरह रुतूबत बह रही हो, बार बार छींकें आ रही हो और आंखों में जलन हो तो ये दवा बहुत तेजी से असर करती है। उसके बाद है बेलाडोना। अगर गला सुर्ख हो, बुखार तेज हो, सर दर्द हो और जिस्म गर्म महसूस हो तो बेलाडोना एक बेहतरीन इंतखाब है। उसके बाद ब्रायूनिया। अगर खांसी खुश्क हो, सीने में दर्द हो और मरीज को हरकत से तकलीफ बढ़ती हो तो ब्रायूनिया उसके लिए बहुत फायदेमंद है। इसके बाद दवा है पल्साटीला। अगर नज़ला गाढ़ा हो, रंग पीला हो या सब्ज हो, मरीज को ताज़ा हवा में सुकून मिलता हो और प्यास कम लगती हो तो उसके लिए पल्साटीला बहुत मुअस्सर है। अब एक और दवा हैपरसल्फ की बात करें। अगर खांसी के साथ बलगम हो, गला हसास हो और ठंडी चीज से फौरन तकलीफ बढ़ जाए तो ये दवा बहुत फायदा देती है। याद रखें, होम्योपैथिक अद्वियात का असल फायदा तब होता है जब इन्हें मरीज की मुकम्मल अलामात देकर इस्तेमाल किया जाए। खुद से बार बार दवाएं बदलना या गलत इंतखाब करना फायदे के बजाय नुकसान भी दे सकता है। अगर आप चाहते हैं कि नज़ला, ज़ुकाम और खांसी बार बार ना हो तो सिर्फ वक्ती इलाज ना करें, बल्कि अपनी कुव्वत मुदाफ़त को मजबूत बनाएं, क्योंकि असल इलाज वही है जो बीमारी को जड़ से ख़त्म करे। अगर आपको ये मालूमात फ़ायदेमंद लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही मज़ीद और आसान इलाज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप अपनी बीमारियों के मुताबिक मुकम्मल होम्योपैथिक इलाज चाहते हैं तो अपनी अलामात कमेंट में ज़रूर बताएं। अल्लाह हाफिज़।